नहीं कही होगी। मैं आपको खिलाता हूँ चिकन की निहारी। क्या बात है यार, ये देखो क्या ये जोरदार लग रही खाने है। के लिए सिर्फ आपको टेस्ट ऑफ अरेबियन 2 पर ही आना पड़ेगा। इसके अलावा पूरे जयपुर में शायद ही कहीं चिकन की निहारी बनती होगी, शायद ही कहीं। ये हरी मिर्ची और ये आ गया जूलियन कट अदरक के लच्छे। कि जहाँ पर निहारी की बात है वहाँ पर देसी घी के बिना बिल्कुल अधूरी है निहारी। ये देसी घी के तड़के के क्या साथ बात निहारी है आपके यार। फाइनल टच के ऊपर है। मजा आ गया सर, मजा आ गया। ये जो बबल्स आ गए ना इसके ऊपर देसी घी के,